अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू मॉम कुजीन। आज हम आपके लिए मॉम कुजीन में बहुत ही स्पेशल डिश लेकर आए हैं जो हर घर में पसंद की जाती है और स्पेशली बच्चे से बहुत लाइक करते हैं और हम बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं। रेसिपी की तरफ जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर न्यू नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलें अब हम अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। इसके इंग्रेडिएंट्स हैं चिकन रेशे किया है 500 ग्राम, सोया सॉस 1 टेबलस्पून, गरम मसाला 1 टेबलस्पून, रेड चिली 1 टेबलस्पून, ब्लैक पेपर 1 टेबलस्पून और सॉल्ट हस्बे जरूरत। ऑयल, लेटस, अनियन 2 दरमियाने साइज से कटे हुए, कुकम्बर, टमाटोस, कैबेज, बर्गर बंस। चले हम अपना मिक्सर तैयार करते हैं। सबसे पहले हम पैन में ऑयल डालेंगे और ऑयल को गरम करेंगे। जब हमारा ऑयल थोड़ा गरम हो जाएगा तो फिर हम इसमें अनियन डालेंगे। ये देख सकते हैं हम इसमें अनियन डालेंगे जो हमने बारीक काटे थे। अब हम इसको तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये सोते हो जाएं। ये देख सकते हैं हम इसको सोते कर रहे हैं। ये हमारे अनियन सोते हो गए हैं। अब हम इसमें अपना चिकन डालेंगे जो हमने बॉईल करके रख लिए थे। अब हम इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। फिर हम इसमें अपना नमक डालेंगे, सॉल्ट हस्बे जरूरत। फिर हम इसके अंदर रेड चिली डालेंगे 1 टेबलस्पून, ये आप देख सकते हैं। फिर हम इसके अंदर ब्लैक पेपर डालेंगे 1 टेबलस्पून, गरम मसाला 1 टेबलस्पून और इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। इसको हम हल्की आंच पे पकाएंगे। अब मिक्स करेंगे अच्छी तरह। आप अब देख सकते हैं कि हमारा अच्छी तरह मिक्स हो गया। अब हम इसके अंदर सोया सॉस डालेंगे, कैबेज डालेंगे, इसको मिक्स करेंगे, अच्छी तरह मिक्स करेंगे ताकि हमारे मिक्सचर के साथ मिक्स हो जाए। ये आप देख सकते हैं हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर रहे हैं। अब हम इसको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद दम पर रखेंगे ताकि हमारी कैबेज जो है वो सॉफ्ट हो जाए। ये देख सकते हैं हमने दम पे रखा था। अब हमारी अच्छी कैबेज सॉफ्ट हो गई है और अच्छी तरह मिक्स भी हो गई है और हमारा मिक्सर तैयार है। अब हम अपना मिक्सर बाउल में निकाल रहे हैं। देखिए आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा मिक्स हो गया है। अब चलें अब हम अपने बर्गर्स रेडी करते हैं। चलें अब हम बर्गर्स में अपना मिक्सर
स्प्रेड करते हैं 1 बाय 1। आपने भी ऐसे ही स्प्रेड करना है। ये आप देख सकते हैं अपने बर्गर्स में अपना मिक्सचर स्प्रेड कर रहे हैं। हमने एजेस में इतना नहीं लगाना ताकि हमारा बर्गर साइड से हैवी ना हो और चिकन बाहर हमारा बाहर ना गिरे। हम अब दूसरे बर्गर में लगाएंगे। अब हम इसको डेकोर करने के लिए लेटस से लीव्स लगाएंगे 1 बाय 1। अपने बर्गर्स को अच्छी तरह डेकोरेट करेंगे ताकि देखने वाला पसंद करे और उसको अच्छा लगे। ऊपर हम कुकम्बर्स लगाएंगे, टमाटो। ये देख सकते हैं हमारा एक बर्गर रेडी हो गया है और देखें कितना अच्छा लग रहा है। हम अपने दूसरे बर्गर की तरफ आते हैं। इस पे भी हम ऐसे ही पहले कुकम्बर लगाएंगे, फिर हम टमाटो रखेंगे। हमारा दूसरा बर्गर भी रेडी हो गया है। आप इसे घर में जरूर ट्राई करिएगा और मुझे फीडबैक जरूर दिएगा। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज।